नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नबी अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। आलाहज़रत फाउंडेशन यूट्यूब चैनल पर आप हज़रात का हम खैर मकदम करते हैं, जहां रोज़ाना दीनी ज़रूरी मसाइल बयान किए जाते हैं। आप हज़रात से पुरखुलूस गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी करें और सब्सक्राइब भी करें हमारे चैनल को। चूँकि ज़माना बहुत फास्ट हो चुका है और हर तरह के मसाइल पेश आते रहते हैं, तो ज़माने के एतबार से मसाइल जो पेश आते हैं उन पर हम वीडियोस बनाते हैं ताकि आप लोग सही राह और सही रास्ते पर चलें। उसी में से एक ये है कि वॉशिंग मशीन में कपड़े पाक करने का तरीका क्या है। वॉशिंग मशीन पहले के ज़माने में खुसूसन कुछ ही घरों में वॉशिंग मशीन यूज़ होता है, तो वॉशिंग मशीन में अगर कपड़े नापाक हों तो हम कैसे इस्तेमाल करें और उस कपड़े को कैसे हम पाक करें, वो मैं आपके सामने आज पेश करेंगे। वॉशिंग मशीन में कपड़े डालकर पहले पानी भर लीजिए और कपड़ों को हाथ वगैरह से पानी में दबा कर रखिए ताकि कोई हिस्सा उभरा हुआ ना रहे। ऊपर का नल खुला रखिए। अब निचला सुराख भी खोल दीजिए। इस तरह ऊपर नल से पानी आता रहेगा और निचले सुराख से बहता रहेगा। जब ज़न्ने गालिब आ जाए कि पानी नजासत को बहा ले गया होगा, तो कपड़े और मशीन के अंदर का पानी पाक हो जाएगा, जबकि नजासत का असर कपड़ों वगैरह पर बाकी ना हो। ज़रूरतन मशीन के ऊपरी किनारे वगैरह मज़कूरा तरीके पर शुरू ही में धो लेने चाहिए। खुलासा कलाम ये है कि वॉशिंग मशीन में आप कपड़ा रखें और उस कपड़े को दबा दें अपने हाथ से, फिर ऊपर का नल चालू करके नीचे का जो सुराख है उसे खोल दें, तो ऊपर का पानी भर कर साफ करता हुआ नीचे से वो पानी गिरता रहेगा। और जब आपको यकीन हो जाए कि अब कपड़ा पाक हो गया होगा, तो फिर आप नल को बंद कर लीजिए। इस तरह आपका कपड़ा पाक हो जाएगा। अगर कपड़े पर नजासत लगी हो तो फिर उस कपड़े को धोए और अच्छी तरीके से धोए ताकि वो नजासत दूर हो जाए। प्यारे नाजरीन, ये था वॉशिंग मशीन में कपड़े पाक करने का तरीका, इस्लामी तरीका क्या होना चाहिए। अगर कपड़ा नापाक हो और हम वॉशिंग मशीन में उसे धो रहे हैं तो किस तरह धोएं ताकि हमारा कपड़ा पाक हो जाए, ये आपके सामने पेश हुआ। उम्मीद करते हैं कि आप मुतमईन होंगे। अगर आपको डाउट है तो कमेंट्स बॉक्स में लिखें कि इस तरह इंशाअल्लाह हम आपके डाउट्स को क्लियर करेंगे। सदका जारिया समझकर आगे भी शेयर करें ताकि रोज़ाना आपको आपके ज़रिए से दूसरे को भी फ़ायदा हो। आपको तो फ़ायदा होगा ही, आपके ज़रिए से दूसरे को भी फ़ायदा हो जाएगा और उनकी भी इस्लाह हो जाएगी। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला।